हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ सोना और मैं आज आपके लिए एक रेसिपी लेके आई हूँ जो है चॉकलेट ब्राउनी। चॉकलेट ब्राउनी बच्चों को बहुत पसंद आती है। चॉकलेट ब्राउनी बनाना बहुत आसान है और ये चॉकलेट ब्राउनी हम बिना बेकिंग पाउडर के बनाएंगे। तो आइए देखते हैं हमें चॉकलेट ब्राउनी बनाने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। सबसे पहले हमें एक बाउल में पानी चाहिए, 2 टेबलस्पून बटर, 1 टेबलस्पून वनीला एसेंस, 2 टेबलस्पून कोको पाउडर, 1 बाउल में मैदा, 1 बाउल में शुगर और पिंच ऑफ सॉल्ट। अब हम 2 टेबलस्पून ऑफ वाटर लेंगे अपने मग में, कॉफ़ी मग में। अब हम बटर डालेंगे जो हमने रूम टेम्परेचर पे रखा है। अब हम वनीला एसेंस डाल देंगे इसमें। अब हम इसे अच्छी तरह मैश कर लेंगे, बटर को, वनीला एसेंस को और पानी को। अब हम इसमें स्लोली मैदा डालेंगे। थोड़ा थोड़ा करके हम हर चीज़ डालेंगे। अब हम इसमें कोको पाउडर डालेंगे। अब हम इसमें पाउडर्ड शुगर डालेंगे। अब हम इसको फिर से मिक्स करेंगे अच्छी तरीके से। अब हम इसमें पिंच ऑफ सॉल्ट डाल देंगे। अब हम देखेंगे कि हमारा जो मिक्सचर है वो बहुत ज़्यादा सॉलिड फॉर्म में है, तो हम इसमें एज रिक्वायर्ड टेबल स्पून वाटर डालेंगे। ऐसे ही हम टेबल स्पून वाटर डाल के इसको थोड़ा सा केक बैटर की फॉर्म में लेके आएंगे, जैसे हमारे केक का बैटर होता है। देखिए अभी हमारे केक की फॉर्म में आ चुका है, केक बैटर की फॉर्म में आ चुका है। जैसे हमें चाहिए थी वैसे कंसिस्टेंसी मिल चुकी है। अब हम इसे माइक्रोवेव में 4 से 5 मिनट तक कुक करेंगे। तो ये हमारी ब्राउनी हम प्लेट पे सेट कर लेंगे, डिमोल्ड कर लेंगे कप से और पाउडर्ड शुगर इस पर स्प्रेड कर देंगे। ये हमारी ब्राउनी बिल्कुल तैयार है। प्लीज़ डू लाइक इट and subscribe my channel and stay tuned with my more easy videos.